कफ को कंट्रोल करने के लिए 6 घरेलू नुस्खे। नंबर 1, टर्मरिक यानी हल्दी। इसमें करक्यूमिन नाम का एक येलो पिगमेंट होता है जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज पाई जाती हैं। इसको आप दूध में मिलाकर ले सकते हो, ये कफ में आपको बहुत फायदा देता है। नंबर 2, पेपरमिंट या फिर पुदीना, जो कि आपके गले के जख्मों को भर देता है। नंबर 3, जैगरी। इसमें एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज होती हैं, ये कंजेशन और थ्रोट को बहुत ही सूद करता है। नंबर 4, आपको स्टीम लेना चाहिए। अगर आपको कफ या कोल्ड ज्यादा है तब स्टीम लेने से आपको बहुत आराम मिलेगा। नंबर 5, 1 चम्मच शहद लेना है क्योंकि इसमें एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज होती हैं। नंबर 6, अदरक। इसमें भी आपको एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज मिल जाती है। इस जिंजर वाले उपाय को पुराने समय से लोग करते आ रहे हैं और ये आपकी कफ ठीक करने में बहुत मदद करता है।